हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके लिए अपनी नई गाड़ियों का रिव्यू लाई हूँ। ये मेरा भाई है और ये आपको गाड़ी चला के दिखाएगा। मैं आपको इसके बटन का बताती हूँ। ये रनिंग का बटन है, इससे गाड़ी भागती है। और ये स्लो का बटन है, इससे गाड़ी स्लो होती है। और ये लाइट का बटन है। ये लाइटों का, ये मेरा भाई है और अब ये आपको स्टार्ट करके गाड़ी चलाने का बटन। हेलो दोस्त, ये थी हमारी गाड़ी। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको सब्सक्राइब और लाइक और शेयर करें।